सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइज, मैंने अमेज़ोन से कुछ मंगाया था अपने लिए, क्योंकि देख रहे हैं ऐसे पकड़े पकड़े मैं कितने टाइम तक बनाऊंगा। तो मैंने अपनी सैलरी से ट्राइपॉड मंगाया एक, जो बेसिकली व्लॉग के लिए शूट होता है। तो वही ऐसा कुछ है। आइए इसकी पूरी अनबॉक्सिंग देखते हैं। ज़्यादा महंगा नहीं है, आइए देखते हैं।